इन लोगों से मैं जो उम्मीद किया था शायद वो मुझे करना ही नहीं चाहिए था। सो आज से करीब 2 हफ्ते पहले मैं इस पेयर क्रोकोडाइल बर्ड के केज में मटकी लगाया था और मैं सोचा था कि शायद ये लोग 1 हफ्ते के अंदर अंडे देना स्टार्ट कर देगा, इसीलिए मैं लगातार 1 हफ्ते इन लोगों की मटकी चेक कर रहा था। लेकिन मैं जब देखा कि ये लोग मटकी के अंदर अंडे ही नहीं दे रहा है, तब मैं इन लोगों की मटकी चेक करना ही छोड़ दिया और मैं सोचा कि शायद इन लोगों से मुझे उम्मीद ही नहीं करना चाहिए था। और यही सोचते सोचते लगभग 2 हफ्ते के बाद आज मैं फिर से इन लोगों की मटकी चेक किया और चेक करते ही मैं देखा कि मटकी के अंदर तो 3 अंडे हैं। मतलब कि यार ये लोग मेरे उम्मीद को नहीं तोड़ा।